हमारे पास पोको X3 बस ओनली X3, जिसमें प्रॉब्लम है कभी इसका साउंड आ रहा है कभी नहीं रहा है। इसमें साउंड नहीं आ रहा है, ये आवाज़ फुल है, साउंड नहीं आ रहा है। और अभी मैं आपको रिंग बजा दिखाता हूँ। मैं आपको रिंग बजा के दिखाता हूँ। कोई साउंड नहीं, यहाँ पे आ रही है, वहाँ पे आ रही है। कोई रिंग नहीं, कोई रिंग नहीं बज रही है। तो इसे मैं वीडियो चला रहा हूँ, कभी इसमें साउंड आ रहा है कभी नहीं आ रहा है। ठीक है, आपको मैं दिखाता हूँ। इस बोर्ड की कंडीशन भी आपको दिखाऊँगा। मैंने वीडियो प्ले कर दिया कि अभी साउंड नहीं आ रहा है। अभी चलते चलते कभी साउंड आ जा रहा है कभी नहीं आ रहा है, साउंड फंस रहा है। एक फ़ोन में प्रॉब्लम है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इसका बोर्ड। ये किसी टेक्नीशियन भाई के पास गया था एक फ़ोन, वहाँ से मेरे पास रिव्यू आया कस्टमर लेकर। और इसमें देखिए बोर्ड कंडीशन देखिए, ये स्पीकर सेक्शन का मैं देखा हूँ बोर्ड का। चलिए इसको मैं आज रिपेयर करने की कोशिश करता हूँ, रिपेयर होगा कि नहीं होगा। चलिए कोशिश करते हैं। वीडियो बने रहिए, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।